बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज पुणी राज्य को बात्या भय पुणी वर्षार भिजिब सारा ओडिशा एका संगे आसुची दुई दुईटी लघुचाप एपटे तास पत्ता परी उड़िला छात 149 किलोमीटर बेगरे बहिला पवन सबुकिछि हेला छारखार भांगिला झरका उड़िला घर प्रलंकारी बात्यारे सबु छारखार तास पत्ता परी उड़िले लोके तेज जाना संपूर्ण डिटेल्स इनफर्मेशन पाणीपाग को नहीं ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मानक भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर चैनल में नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज फिलिपाइन्स तांडव पर वियतनाम में तांडव कर प्रलयकारी टाइफोन कालामेगिर प्रबल पवन और मूषल धारे वर्षा सहित व्यापक धनजीवन हानि घटी गिया लाई एवं निकटवर्ती डाक लाकरे अनेक घर भांगी पड़ा पर 5 जनकर मृत्यु होती अनेक निखोज अच्छा तेज वियतनाम में रेकर्ड होता सबुठ शक्तिशाली टाइफोन मध्य कालामेगिर गोटे बोली कहुच्छे घंटाप्रति 149 किलोमीटर बेगरे पवन बहिबा सहित बन्या प्रभावित अंचल गुड़िक अविरत वर्षा होउछे जड़े अधिकारी कहवा अनुसार क्षयक्षतिर आकलन कर वियतनामर परिवेश मंत्रालय रिपोर्ट कर एजावत 57टी घर भुशुड़ी पड़ी और प्राय 2600 घर क्षतिग्रस्त होइछे केवल गियालाईरे 2400 रु अधिक घर प्रभावित होइछे एजावत 5 जनक मृत्यु होता नहीं खबर मिली सेहीपरि एकाधिक लोक निखोज अच्छा वियतनामर प्रभावित अंचल अनेक भिडियो सोशल मीडिया भाइराल होउछे जो बात्या जो होता व्यापक क्षति स्पष्ट भाव में दर्शाई तेज गत 10 वर्ष मध्य प्रथम थर समुद्र जुआर रेकर्ड भांगी कालामेगिर एवं दुर्बल हो काम्बोडिया आड़क गति करुच्ची जमापड़ी यह सप्ताह प्रारंभ में कालामेगी फिलिपाइन्स रे तांडव रचिता जहाँफल भूस्खलन परिस्थिति उपजिला सेठारे 128 जनक मृत्यु होता बेले एपर्यंत 135 जन निखोज अच्छा एबे पुणी राज्य को बात्या भय पांजिरे लेखा होता कथा सत होउछे पुणी वर्षार भिजिब ओडिशा एका संगे आसुची दुई दुईटी लघुचाप आसुची डबल लघुचाप गोटे लो प्रेसर 14 तारिख में अन्यटी 19 तारिख में संभव रही एने पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग बात्या मंथा प्रभाव में बर्तमान पूर्व केन्द्र और तत्सलग्न उत्तर पूर्व बंगोपसागर एक घूर्णिबलय सक्रिय रही है 12 तारिख में दक्षिण पूर्व बंगोपसागर पहुंचब सेपटे टाइफोन कालामेगिर जहाँ फिलिपाइन्स प्रभावित कर तार अवशिष्टांश बंगोपसागर अंडमान सागर अंचल को अग्रसर हो दुई घूर्णिबलय 12 तारिख में दक्षिण पूर्व और तत्सलग्न पूर्व केन्द्र बंगोपसागर लीन हे जहाँ प्रभाव में 14 तारिख में दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभव रही है तेज लघुचाप प्रभाव में राज्य में वर्षा हो कि नहीं ताहा जमापड़ी अन्यपटे 19 तारिख आड़क आउ एक लघुचाप संभव रही घूर्णिबलय प्रभाव में दक्षिण अंडमान में लो प्रेसर नहीं पूर्वानुमान कर पाणीपाग विभाग तेज यह लघुचाप उपर नजर रही सेपट राज्य को फेरुछि शीत 14 तारिख रु 20 तारिख मध्य राज्य में शीतर लहरी अनुभूत हो एपटे केवे भूली पारिबु नाही साहाय्य बात्या द्वारा विध्वस्त जमाइका और क्यूबा भारत को कले भूरी भूरी प्रशंसा भयंकर बात्या मेलिसा कैरिबियन रे तांडव सृष्टि करिछि बात्या जो शह शह लोक मृत्युवरण करते लक्ष लक्ष लोक बासहୀନ होती एपरी कठिन समय भारत बंधुतार हाथ बढ़ाई जहां नहीं क्यूबा और जमाइका हृदय कृतज्ञता ज्ञापन करते उभय देश कहते से सहायता को केवे भूली पारिबे नाही एही दुई देश को भारतर सहायता भीष्म मेडिकल ट्रंपा यूनिट अत्यावश्यक औषध पावर जेनेरेटर तंबू बिछना और अन्य अत्यावश्यक सामग्री जोगाई दी जाइथिला।